अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हेल्थ केयर की जानब से मैं हूं मोहम्मद हाशिम। आज हम आपको रिव्यू देने जा रहे हैं ज़ीफ्लैन टैबलेट पर। इनकी क्या यूज़ेस हैं, इनकी क्या बेनिफिट हैं और ये कौन सी कंपनी के, इसके अंदर कौन सा फार्मूला है, ये सब तफसील जानने के लिए सबसे पहले मेरे सामीन से गुजारिश है कि प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें। जो मेरे चैनल पर पहली बार हैं उनसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। जैसा कि आपको मालूम है, रोजाना की बुनियाद पर हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर होते हैं। आज हम रिव्यू देने जा रहे हैं ज़ीफ्लैन टैबलेट पर 400 mg, और इसके अंदर जो फार्मूला तैयार किया गया है डॉक्सीफैलिन, जो दमे और अस्थमा और खांसी के और नमूनिया बुखार के हवाले से काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला फार्मूला है। अगर आपको सांस का मसला पेश आ रहा है, दमा और अस्थमा का मसला, नज़ला मुसलसल रहता है, ज़ुकाम मुसलसल रहता है, तो एक बार ज़ीफ्लैन टैबलेट आपके लिए बहुत ज़रूरी बन जाती है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको इस किस्म का मसला पेश है, आप दूसरी मेडिसिन यूज़ कर करके थक चुके हैं, जिसकी वजह से आपको सांस का मसला हल नहीं हो रहा, तो एक बार ज़ीफ्लैन टैबलेट इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से आपको बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको खांसी मुसलसल आ रही है, चेस्ट इन्फेक्शन बन जाता है, क्योंकि अक्सर दमा के और अस्थमा के मरीजों में अक्सर चेस्ट इन्फेक्शन का मसला रहता है और दमा बहुत हो रहता है और खांसी बहुत ज़्यादा आती है, और साथ के साथ ही बलगम का खराज बहुत का ज़्यादा होता है। ज़ीफ्लैन टैबलेट का इस्तेमाल भी मैं आपको साथ साथ तरीका इस्तेमाल भी मैं आपको साथ से बताता चलूँगा। अगर आपको दमा और अस्थमा का मसला है, आपको खांसी शदीद आ रही है, चेस्ट इन्फेक्शन बन जाता है, चेस्ट पे काफ़ी ज़्यादा बलगम आ गया है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। एक बार ज़बरदस्त किस्म का आपको एक बार ज़रूर ट्राई करें, इंशाअल्लाह बेहतरीन किस्म का आपको रिजल्ट मिलेगा। खास कर ऐसे मरीज दमे के लिए एक बेहतरीन किस्म की टैबलेट है। एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम, या अपने ज़ाती मौलिक से ओपिनियन लेकर इसको इस्तेमाल करें, या मेरा यूट्यूब चैनल देखें। ये ज़्यादा नवेद का मसला है तो सुबह शाम भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। या अगर नॉर्मल किस्म का मसला है, सांस लेने में दुश्वारी पेश आ रही है और साथ ही चेस्ट इन्फेक्शन है, तो एक टैबलेट रोज़ाना की बुनियाद पर इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह आपको इसका अच्छा और बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि दमा और अस्थमा में अक्सर ऐसे होता है कि सांस की नाली में बलगम आ जाता है और सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है। जैसे इंसान सांस लेता है तो गले से ऐसे महसूस होता है जैसे सीटी बजने की आवाज़ आ रही है। तो इस किस्म का अगर मसला पेश आ रहा है तो एक बार ज़रूर ट्राई करें ज़ीफ्लैन टैबलेट। एक ज़बरदस्त किस्म की टैबलेट जो कि दमा और अस्थमा के लिए एक स्पेशल टैबलेट बनाएगी, और सांस के मसले को कंट्रोल करने के लिए भी एक ज़बरदस्त किस्म की टैबलेट है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसके अगर आपको नमूनिया बुखार है, नमूनिया में अक्सर ऐसे तक नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो जाता है और साथ ही सांस लेने में दुश्वारी पेश आता है, क्योंकि गले में इन्फेक्शन बन जाता है और सांस की नाली में बलगम आ जाता है। जैसे ही सांस की नाली में बलगम आता है तो गले में इन्फेक्शन बनना शुरू हो जाता है और साथ ही सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है। तो इसके लिए एक बेहतरीन किस्म की टैबलेट है। एक टैबलेट रोज़ाना की बुनियाद पर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपको इसका भी आपको अच्छा बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेगा। नमूनिया में अक्सर जो खांसी आती है वो अस्थमा वाली खांसी होती है, यानी कि दमे के टाइप की खांसी आती है, क्योंकि बलगम भी साथ आता है, और जिसके लिए भी एक ज़बरदस्त किस्म की टैबलेट है। इसके लिए अगर आपको सांस का मसला पेश आता है, मुख्तलिफ किस्म की इन्फेक्शन में, इनके मुख्तलिफ किस्म की बीमारी में अगर आपको सांस का मसला पेश आ रहा है, सांस की नाली में इन्फेक्शन बन जाता है, तो फिर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि सांस के मसले के लिए एक स्पेशल टैबलेट बनाई गई है। इसके अंदर फार्मूला डॉक्सीफैलिन, वो सांस के मसले के लिए एक ज़बरदस्त किस्म की टैबलेट है। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम, दमा और अस्थमा और इसके अलावा सांस लेने में दुश्वारी पे, चेस्ट इन्फेक्शन है, तो आप ज़ीफ्लैन टैबलेट एक बार ज़रूर ट्राई करें। बेहतरीन किस्म की टैबलेट एक बार ज़रूर ट्राई करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से आपको बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेगा। बाकी मैं इसके आपको साइड इफ़ेक्ट बताता चलो। इसके साइड इफ़ेक्ट ऐसे हैं, इसके इस्तेमाल से अगर आपको वोमिटिंग शुरू हो जाए, या जिस्म पर एलर्जी शुरू हो जाए, या सांस लेने में दुश्वारी पेश आ जाए, या दिल की धड़कन स्लो हो जाए, या दिल की धड़कन तेज़ भी हो सकती है बाज़ का, और जिस्म पर एलर्जी शुरू हो जाए, तो फिर इसको हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा ऐसी ख़वातीन जो प्रेगनेंट में हों, यानी कि हमल वाली ख़वातीन इसको हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। वो पहले अपनी ज़ाती मौलिक से ओपिनियन लें, फिर इसको इस्तेमाल करें। बाकी जिगर के मरीज़ भी इसको एहतियात के साथ इस्तेमाल करें, वो भी पहले अपनी ज़ाती मौलिक से मशवरा करें, फिर इसको इस्तेमाल। वैसे भी एक चीज़ में क्लियर करना चाहिए, कोई भी मेडिसिन आप यूज़ करें, पहले अपनी ज़ाती मौलिक से मशवरा करें, फिर इसको इस्तेमाल करें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।